स्वागत है मेरे डेली रूटीन ब्लॉग के 16 के ब्लॉग का। और अभी सुबह हो रही है और मेरा भाई गन्ने का जूस लेने का कर रहा है। पैसा तो अभी हम मेरे भाई को गन्ने का जूस दिलाएंगे। ओके, अभी मेरे भाई को गन्ने का जूस लेना है तो हम ले लेंगे गन्ने का जूस। और ये रहे पैसे। और अभी अंकल आ रहे हैं गन्ने का जूस लेके, तो अभी हम ले लेंगे गन्ने का जूस। और आज है महावीर जयंती, तो आज को हम शाम को जाएंगे मंदिर पे। तो शाम का व्लॉग होगा मंदिर का। अभी गन्ने के जूस वाले अंकल अभी तक तो आए नहीं है, तो तब तक हम वेट कर लेते हैं। और उससे पहले हम मेरे भाई के पास, बहुत एक्साइटमेंट है मेरा भाई। ये सब लोग, मैं, मेरे पापा और मेरा भाई सब गए थे बाइक को रिपेयर करवाने। तो मैं तब तक तो मैं घर था और पढ़ाई कर रहा था। और अब जब घर आए तब मेरे भाई कहने लगे मुझे गन्ने का जूस पीना है, तो मैं गन्ने का जूस पीने आ गया। और हम चलते हैं पीछे। अभी तक तो गन्ने का जूस वाला आया ही नहीं, और तब तक चेकआउट करो। लेकिन अभी हम चलते हैं, देखो उस वाले मंदिर में हम जाएंगे। ऑरेंज कलर का डोर होगा उसमें, और हम चलते हैं अभी पीछे, मतलब आगे। और अभी तक गन्ने का जूस वाला आया ही नहीं है। लगता है आ चुका है। मेरा भाई और मेरे पापा दो बैठे हैं गन्ने का जूस के लिए, लेकिन गन्ने का जूस वाला भैया अभी तक नहीं आया है। तो तब तक हम चलते हैं ऊपर, और ऊपर से ही मैं मेरे भाई को दिखा दूंगा। और अभी, और आपको पता होगा कि इधर जो पेड़ था उसके ऊपर बहुत बड़े बड़े पत्ते हो रहे हैं दिन भर दिन। तो हम देखते हैं गन्ने के जूस वाले को, लेकिन वो अभी तक वहीं अटका हुआ है, तो उस लाइन की सबको दे रहा है। तब तक हम देख लेते हैं मेरी दादी को। तो मेरी दादी अभी कपड़े सुखा रही है छत पे। तो अभी मैं कल गया था उधर, और मैं आपको जो कह रहा था मंदिर, वो उधर है लास्ट पेड़ के पीछे। और ये है मेरी दादी। मेरी दादी पूरे दिन हंसती रहती है। और मैं जब सुबह उठा तब मुझे पता चला कि मैं डेली रूटीन ब्लॉग के 15वें ब्लॉग का मैंने आज थंबनेल बनाया है। तो आपको चेकआउट कर लेना कि थंबनेल कैसा है। आपको बुरा लगे तो कमेंट में आप कह देना कि थंबनेल बुरा था। मेरा गन्ने के जूस वाला आया नहीं, और मेरे पापा और मेरा भाई जा चुके हैं गन्ने के जूस वाले के पास, क्योंकि अभी बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि वो खड़ा खड़ा आ ही नहीं रहा था। तो मेरे पापा उधर चले गए और अभी गन्ने का जूस ले रहे हैं। देख सकते हो कितना लाउड आवाज है इस, जो भी है इसका। गन्ने का जूस ले रहे हैं स्वयं। अभी जो है मेरा भाई भी सुन नहीं रहा, तो हम चलते हैं जूम करने, और जूम करते हैं। और ये दोनों बच्चे भी उधर आ चुके हैं, बस ऐसे ही। वो भी, उन्हें भी लेना है तो वो भी आ चुके हैं। और जो गन्ने का जूस वाला है वो इधर आया ही नहीं है हमारे घर के पास। तो हम, मेरे पापा और मेरा भाई उधर चले गए, और अभी तक गन्ने का जूस बना ही नहीं। तो मेरा भाई और मेरे पापा ले रहे हैं गन्ने का जूस। और ये अंकल है, वो गन्ने का जूस बहुत ही टेस्टी बनाते हैं। और आप देख सकते हो कि हम अभी चल रहे हैं नीचे, और नीचे चलते हैं। और अभी नीचे तो आ चुके हैं,
लेकिन गन्ने का जूस वाले अंकल अभी तक वही के वही खड़े हैं। तो मुझे बहुत हंसी आ रही है क्योंकि गन्ने के जूस वाले अंकल अभी तक वही है और उधर से टक से मक नहीं हुए। और खाने में क्या बना है? खाने में बना मैंने अभी तक खाना बैगन की सब्जी बनी है और बैगन की सब्जी मुझे बहुत अच्छी लगती है तो मैं खा लूँगा। लेकिन जब मेरा भाई और मेरा जो पापा है वो आएंगे तब तक मैं आपको मिलता हूँ 2 मिनट में और गन्ने का जूस दिखाता हूँ। तो हेलो गाइस, और मैंने कहा था कि गन्ने का जूस लेने गए हैं और दो पापा और भाई लेके आ चुके हैं गन्ने का जूस। और देख सकते हो गन्ने का जूस लेके आ चुका है और इसके मुंह पे एक खतरनाक लेवल की हंसी है। देख सकते हो कैसे लग रहा है आपको गन्ने का जूस लेके? अच्छा तो पियो। गन्ने का जूस कैसा है? ए दादी बुला के खावा। मस्त। तो अभी हम चलेंगे दादी को बुलाने। दादी को बुलाने चलते हैं और अभी हम चलते हैं ऊपर। बुलाएंगे दादी को क्योंकि अभी हम खाएंगे और खाने के बाद हम चलेंगे। चलो हम चलते हैं नीचे खाने। खाना बन चुका है। चलो अभी मेरी दादी आएगी नीचे और तब तक मैं खा के मिलता हूँ आपको 2 मिनट्स में। लेकिन मैं खाने का व्लॉग नहीं बना सकता इसलिए मैं खाने का व्लॉग बनाऊंगा तो खाने का व्लॉग बहुत ही लंबा हो जाएगा क्योंकि मैं आधे घंटे में तो खाता ही हूँ। तो मैं अभी खाने के बाद मिलता हूँ आपको 2 मिनट्स में। हेलो गाइस, तो अभी मैंने खाना खा लिया है और खाना बहुत टेस्टी था तो अभी खाना खा लिया है और सब पी रहे हैं छाछ और मेरा भाई अकेले कार्टून देख रहा है। कार्टून में क्या दिख रहा है? ये देख सकते हो ऐसा देख रहा है ये। लेकिन अब मैं खाना खा लिया है और मैं जा रहा हूँ बाहर और अभी मेरे घर आएंगी बुआ तो मैं आपको दिखाऊंगा मेरी बुआ को। और अभी मैं इस व्लॉग को एंड करता हूँ। आशा है कि मेरे व्लॉग को आप अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना और मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय बाय।